हेलो गाइस, आज मैं आपको बताऊंगा एक फ्रिज बनाना माइनक्राफ्ट में। माइनक्राफ्ट एक फ्रिज कैसे बनाएंगे। सर बहुत ही सिंपल है। हेलो गाइस। और मेरी बहन बीच में दखल दे रही है। क्या क्या कहा आपने? मेरी बहन बीच में दखल दे रही है। जल्दी फ्रेंड्स, अभी करते हैं अपन, जल्दी बनाएंगे। अभी आज क्या बनाने वाले हो भैया आप? मैं फ्रिज बनाऊंगा। फ्रिज क्या होता है? फ्रिज होती है एक चीज। अभी तो नाइट हो रही है, नाइट में बनाओगे? हाँ, बना दूंगा मैं तो। सबसे पहले आपको एक फ्रिज बनाने के लिए बताओ क्या लेना होगा। आपको लेना होगा एक आयरन ब्लॉक, फिर इसके साथ लेना होगा आपको ये एक लोपर नहीं, ये डिस्पेंसर है ना, फिर ये ले लिया। फिर अब हमको चाहिए एक बटन, फिर उसको बटन को ले लिया। और ये हमको चाहिए आयरन लूप। फ्रेंड्स देखो मेरा गाँव फ्रेंड्स, मैंने बनाया अपनी मेहनत से टाउन। आपको मिला है ये टाउन, आपने बनाया नहीं? मैंने ये बनाया। क्या फ्रेंड्स मेरे गाँव के चारों ओर फ्रेंड्स हैं। सो देखो फ्रेंड्स, मैं आपको मैं बताता हूँ आपको कैनन भी बनाना बताऊँगा। अब मैं आपको कैनन बनाना भी बताऊँगा फ्रेंड्स, कैनन बनाना भी बताऊँगा। ये और सर्वर लेना होगा इसके लिए आपको फ्रेंड्स। फिर अपन आप पहले फ्रेंड्स आपको लाइक करना होगा, लाइक और सब्सक्राइब करो, लाइक और सब्सक्राइब करो। यही अपना काम, यूट्यूब वालों का काम लाइक और सब्सक्राइब देना अपना नाम। ये फ्रेंड्स फिर इसके ऊपर फ्रेंड्स ये करना होगा आपको। फ्रेंड्स ये रखना होगा आपको, ये लेना आपको ना एक आयरन रोल लेना होगा। तो फ्रेंड्स गलत लिखा है इसको सही रखना होगा, बिल्कुल मत देता हूँ। यहाँ पे देखो आयरन है ना, और यहाँ पे एक बटन रख दो, स्टोन बटन। कौन सा बटन दे सकते हो फ्रेंड्स आप ना कोई सा बटन दे सकते हो। फ्रेंड्स ये लगा इसको, तो मेरे से गलत हो गया, मैं इसको फ्रेंड्स ये करना होगा। फिर आपको है ना फ्रेंड्स आपको ये लेना होगा, ये लेना होगा। हम इसको जल्दी से चला जाए फ्रेंड्स, फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स ये ले फ्रेंड्स हो गया ऐसे फ्री होगा। या तो हो गया फ्री जगह किया, फिर आप उसको सामान रख सकते हो लेने के लिए। ये दिया आपको भी देता है खा लेना फ्रेंड्स। फिर फ्रेंड्स हमको दो लेना होगा पैन बनाने के लिए। फ्रेंड्स दो ये लेना होगा पैन, ये बन रही है तो मैंने आसमान में छोटी को बनाई है, देख लीजिए फ्रेंड्स। आपको ये लेना होगा फ्रेंड्स, ये दबा दिया। नॉन स्टॉप कैनन है आपके लिए मैं लाया हूँ फ्रेंड्स, नॉन स्टॉप कैनन। आपको ये लेना होगा फ्रेंड्स, है ना फ्रेंड्स। फिर आपको इसके पीछे एक और सर्वर लगना होगा, इसके ऊपर चढ़ के ऐसे, फिर ऐसे इस साइड ऊपर की साइड नहीं, इस साइड होना चाहिए फ्रेंड्स, इस साइड होना चाहिए। और फ्रेंड्स फिर इसको ना इस साइड करना होगा। ये बन गई नॉन स्टॉप कैनन। देखो फ्रेंड्स, इसको आप स्टॉप नहीं कर सकते।
सकते हो फ्रेंड्स, देखो क्या हो गया, कितना अच्छा हुआ फ्रेंड्स, कितना अच्छा काम हो गया फ्रेंड्स। तो बस फ्रेंड्स, टेक केयर एंड गुड बाय फ्रेंड्स।